ट्रैक्टर कंपनीज इन इंडिया। सबसे पहली हमारी महिंद्रा एंड महिंद्रा, सेकेंड है हमारी टेव ट्रैक्टर्स एंड फार्म इक्विपमेंट्स लिमिटेड, थर्ड है हमारी सोनालिका इंटरनेशनल ट्रैक्टर लिमिटेड, फोर्थ है हमारी स्कॉट एग्री मशीनरी, फिफ्थ है हमारी जॉन डियर इंडिया प्राइवेट लिमिटेड, सिक्स्थ है हमारी न्यू हॉलैंड, सेवेंथ है हमारी कुबोटा एग्रीकल्चर मशीनरी इंडिया प्राइवेट लिमिटेड, एट्थ हमारी इंडो फार्म इक्विपमेंट लिमिटेड, नाइन्थ हमारी प्री ट्रैक्टर्स, टेंथ हमारी कैप्टन ट्रैक्टर्स। फॉर मोर डिटेल्स सब्सक्राइब।